आरोप उस पे लगाया। As we meet more such women, we find out that resistance to injustice is met with more than physical violence. अच्छा व्यवहार नहीं था, मारपीट करते, दहेज की मांग का 50,000 रुपए की मांग करते और मवेशियों के ठान पर रहने के लिए मजबूर कर दिया और मेरे पति और जेठे मेरे पति वो नाल से घसीटे थे और नाल से धक्का दे दिया था। भूरा लाल इंदिरा's father on hearing the news got his daughter back and registered a case of dowry and domestic violence against the groom's family with the help of a court order. Bhura Lal was then issued a written summon by the Regar Samaj Panchayat to explain why he filed a dowry case which is against the rules of the Samaj. When he did not appear for the explanation, he was thrown out of the community. मेरी एक छोटी बच्ची की शादी थी, उसमें यहाँ के 150 परिवार के लोग हैं, उनमें से एक भी व्यक्ति को पुरानी कार्यकारिणी ने नहीं आने दिया और न वो शादी में आए थे। While Indira's husband Gopala remarried last year, a fine of 50,000 rupees was imposed on Bhura Lal. He has been told to withdraw the case against Gopala. If Bhura Lal does not comply, he will remain an outcast for the next 12 years. मेरा जैसा एक कठोर दिल का व्यक्ति है, मेरी जगह अगर कोई कमजोर दिल का अगर हो जाए तो उसको आत्महत्या करके मरना पड़ता है। अगर ऐसा करना है तो बाध्य होकर उसको उनकी पूर्ति करनी पड़ती, दंड जुर्माना दे करके। उधार कहीं से लाएगा वो? साहूकार से लाएगा, ब्याज पे रुपए लाएगा और उनकी पूर्ति करेगा तो उनके समाज के अंदर उनको ले जाएगा, नहीं तो उनकी दशा एक गधे की दशा होती है, उस प्रकार से वो जीना वो जीवेगा, उसकी जिंदगी है जो बेकार है। The set pattern in controlling the lives and destiny of women and denying them even basic dignity is ingrained in these male-dominated villages of Rajasthan, and life here is controlled by the Regar Samaj. The Akhil Bharatiya Regar Samaj is the official but unregistered body that serves as the custodian of the Regar community in the four districts of Mewar: Bhilwara, Rajsamand, Udaipur and Chittorgarh. It claims to work towards eradicating social evil and punishing the defaulters. Posing as researchers, we meet Devilal Phulwaria, head of the Akhil Bharatiya Regar Samaj. He greets us by saying that had I been a woman from the Regar community, they would have expelled me on the grounds of roaming around with two men. When questioned why a fine was imposed on Lalita, Devilal first denies but later twists his reply. रिकॉर्ड होता साहब, उसमें वहाँ रसीद बुक होती मातरी कुंडिया के नाम से, अखिल मेवाड़ डेगर समाज के नाम से, उस रसीद में से रसीद दे देते हैं अगली पार्टी। Phulwaria is the longest serving president of the Akhil Bharatiya Regar Samaj. During his last tenure, he launched a massive cleansing drive to weed out all those women who did not fit into the structure of the community. Being asked about Indira, he spells out his philosophy. ये तो अपन क्या कह रहे हो साहब, कोई लड़की कैसी निकल जाती है, कोई लड़के कैसे निकल जाते हैं, तो दोनों तरफ लूज करेक्टर होता है, तो मतलब आपस में ज्यादा बिगड़ जाती है। लेकिन मेडिकल टेस्ट नहीं, ये तो क्या करे साहब, वो कहता है ये तो वहाँ बैठी है, ये मेरे मतलब करेक्टर का ही मतलब नहीं होता है, वो कोई बात मानती नहीं मानती, तो सासू ससुरा की तो गलती कर रही है, तो इस तरह की बातें हो ही जाती है। At 16, Tulsi Bai was married off to Devendra, an alcoholic. Devendar ki bank visa ji, dekho mera account visa. Unable to bear the unpredictable violence and daily torture, Tulsi returned to her parents' place. The husband approached the Gamethia Samaj Panchayat, and she was immediately sent back to her husband's house. कौन सलमान दर पे तल कुटता हूँ मदिर करता तेल लावने नहीं गर्मा का इसमें लावने नहीं खावा के बारे में। Tulsi's father Ambalal got her back to his village Gogunda in violation of the Samaj orders,
But Tulsi's escape from her alcoholic husband's house was bartered with the custody of her son. Tulsi has not met her 8-year-old son in the last 2 years. ने मालूम गम है वटारा आया अपन जो वे यूं के फादी परी ले था न इबे आज केड़े नी कूटवा दिया न कूट मारनी करावन वणाए मां हमजावन यूक्रेन फदे स्टंप स्टंप लिखे दीदो वणा स्टंप लिखे दीदो वो स्टंप है ये पन था मो लिखे दिन गया कण मा लिखियो के आज केड़े यो स्टंप लिखे दिन था न फदे अनमा कई तपती हम पोती आवी ते जिम्मेदारी मोरी रही जैसे कि अबानु लड़की दूसरे जगह पे जाती है तो उसका जो एक बच्चा हो या दो बच्चा हो तो उसको वापस लड़के वाले को संपर्क करके जाती ले लारे नहीं ले जाती उसको क्योंकि वो जिसका ये अब वो यहाँ छोड़ के चली जाती है दूसरी जगह तो आगे वाला उसको पालन पोषण नहीं कर सकता जिसका वो जिसका यहाँ का खून है तो यही छोड़ के चली जाती इतना वो सोचती नहीं है वो सिर्फ अपने जाने आने का ही सोचती है कि वाह ठीक है पिताजी ने कह दिया या पंचों ने कह दिया यहाँ जाना है तो वहाँ चली जाती है वो अपने आप में कोई डिसीजन या निर्णय नहीं ले पाती है वो तो उन्हीं के हाथ में है माता पिता या पंचों के पास में है इन मार्च दिस ईयर द राजस्थान भील समाज विकास समिति एक्सटेंसिवली डिस्ट्रीब्यूटेड पैम्फलेट्स clearly stating 15 rules for the Bhil tribe in the Mewar region to strictly adhere to. The first rule clearly mentions that unmarried girls are not allowed to use cell phones. If they do, their parents will be ostracized and fined 11,000 rupees. Raj Singh, Pradhan of the Bada Rajput Samaj agrees and points out a similar concern in his community, but he goes a step further. तो अभी मोबाइल आप बोल रहे हैं कि मोबाइल नहीं रखता है, है? तो वो मोबाइल से ज्यादातर ऐसे बिगड़ता है कि जो बच्चा बच्ची कोई काम पर जाता है किसी के मतलब खाने पीने को थोड़ा भी ढंग नहीं है तो बाहर जाती है तो वो लड़का लड़की और साथ में आता है पास गया उसके बाद में दो मिल गया तो उसमें एक दूसरे का नंबर लिया और टेलीफोन ऊपर बात कर रहा है वो किधर जाए माँ बाप किधर खेती में काम कर रहा है उसका कोई पता नहीं तो उसी लिए बिगड़ गया ना हो गया और दूसरा है जो स्कूल जाती है लड़की तो यहाँ से गया और वहां से वापस बस नहीं मिला तो उसका साथ आने जाने का वो ही हो गया और दूसरा जाति का है तो जो जवानी होती है तो उसको जाति नहीं देखेगी दादी ठीक है और जो जाति देखती है तो उसका माँ बाप के खिलाफ नहीं रहती है तो वो जाति देखेगी